दोस्तों, एक किडनैपर कुछ बच्चों को किडनैप करके भागा हुआ है। ये खबर किसी तरह पुलिस वालों को पता चल जाती है तो पुलिस वाले उसे किडनैपर को पकड़ने के लिए हर रास्तों पर जाल बिछा देते हैं, जिससे अगर किडनैपर की गाड़ी आएगी तो इस लकड़ी के जाल में लड़कर टूट जाएगी। तो चलिए देखते हैं दोस्तों, आखिर कौन गाड़ी किडनैपर की होगी। दोस्तों, मुझे लगता है यही गाड़ी किडनैपर की, लेकिन उसको देखने से पहले अगर आप लोग भी एग्जाम में पास होना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक और साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आप एग्जाम में फेल भी हो सकते हैं, इसीलिए रिस्क मत लो और सब्सक्राइब कर दो। दोस्तों, यही गाड़ी थी किडनैपर की।